Hello everyone, this is the second part of direct and indirect speech. In this part, we will going to talk about the leftover changes of direct and indirect speech. The first change is, not the first but the third change is, changes related to time and distance. When we talk about time and distance, what we mean is, you know, for example, I want that book. मुझे वो book चाहिए. अगर वही book मेरे पास में होती तो मैं क्या बोलती? I want this book. This and that, these, those, here, there, yesterday, the last day, the previous day. ये सब जो चीज़ें होती हैं, ये सब जो words हैं ना, these words indicates time and distance. All right. And what I'm going to tell you is how to change these words from indirect to from direct to indirect. Agar direct mein koi time ya distance related koi word hoga to usko jab hum indirect mein convert karenge to kya hoga, usko as it is nahi likhenge, usko alag likhna padega. Dekhiye, this ka hoga that. Direct ye sare direct hai, indirect, direct, indirect. This ka hoga that, these ka hoga those. इनडायरेक्ट में हेयर का होगा देयर, इन इनडायरेक्ट नाउ का होगा देन. ये देखिए, ये जो देन है टी एच ई एन, मैनी स्टूडेंट्स गेट कन्फ्यूज बिटवीन टी एच ई एन एंड टी एच ए एन. देर इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन देन एंड देन. ठीक है, दिस देन इंडिकेट्स टाइम. टी एच ई एन वाला जो देन है दैट इंडिकेट्स टाइम, और टी एच ए एन वाला जो देन होता है दैट इंडिकेट्स कंपेरिजन बिटवीन टू थिंग्स. अगर मैं दो चीज, फॉर एग्जाम्पल एक पैन है और पैन और ये वाला पैन है, आई वुड से दिस पैन इज मच बेटर देन दिस पैन. तो ये जो मच बेटर देन, ये वाला जो देन है ना, दैट इंडिकेट्स द कंपेरिजन बिटवीन दीज टू पैन्स. ऑल राइट, सो दिस इज जस्ट notice for you guys. Ago ka hoga before, today ka hoga that day. Kyun? Kyunki when we tell you in clear way, jab hum direct ko indirect mein convert karte hain, what we do is we do change present into the past form. Theek hai, past mein change karenge, jo present mein today aa raha hai direct mein, jab usko hum past mein convert karenge to hum today ki baat nahi kar rahe hain, hum us din ki baat kar rahe hain. We are talking about that day. So today का हो जाएगा that day, tonight का हो जाएगा that night, tomorrow का होगा the next day, yesterday का होगा the previous day, or you can say the last day, but the previous day would be more suitable. Last का होगा the previous, next का होगा the following. The following क्यों? आने वाला है, following आने वाला. ठीक है, thus का होगा so. Thus का मतलब क्या होता है? इस प्रकार. तो सो को भी हम बोल सकते हैं. दस का होगा सो, हैंस का होगा थैंस, हीदर का होगा थीदर, जस्ट का होगा देन. जस्ट का भी देन होगा और नाउ का भी देन होगा. ठीक है, एक पॉइंट देखिए, समटाइम्स कम में चेंज इन गो. जब कभी कभी हमारे सेंटेंसेस में अगर कम आएगा तो उसको कभी कभी हम गो में चेंज कर देंगे. ठीक है, अब हम इन सब के कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए. ठीक है, जब तक आप ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और यू कैन राइट डाउन दिस इन योर नोटबुक. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट एग्जांपल्स. सो द फर्स्ट एग्जांपल इज, यू सेड टू मी आई वेंट टू स्कूल यस्टरडे. इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे इनडायरेक्ट में तो इट विल बी लाइक यू सेड टू मी दैट. आई का हो जाएगा यू अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट. Went. अभी देखो यहाँ पे आया हैडगोन. हैडगोन क्यों आया? बिकॉज दैट इज, दिस इज सिंपल पास्ट. सिंपल पास्ट को हम किस में कन्वर्ट करते हैं? पास्ट परफेक्ट में. इसलिए यहाँ पे हैडगोन आया टू स्कूल. अब यहाँ पे यस्टरडे है, टेबल में देखना. यस्टरडे को जब हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा? यस्टरडे का होगा द प्रीवियस डे. ऑल राइट, सेकेंड एग्जाम्पल, शी सेड दिस इज अ गुड जोक टूडे. शी सेड दैट, यहाँ पे दिस है, दो बार दैट आ सकता है बिकॉज शी सेड दैट दैट वॉज अ गुड जोक दैट डे. दिस का हो गया दैट, टुडे का हो गया दैट डे. सो आई होप यू गाइज हैव अंडरस्टूड दिस चेंज. ऑलराइट,
Hello everyone, this is the second part of direct and indirect speech. So let's begin. Dekhiye, this is a trick which you all need to understand. Like in previous video when I was teaching you change in pronouns, you guys must get confused because ki first person ko hum kaise change karenge and how we will change object and how we will change like on which basis we need to change the pronouns. So here is the trick, like easy trick. See, first person of reported speech will be changed according to the subject of reporting verb. Remember what I told you? First person of reported speech will change. This arrow is a sign of change. Will change according to the subject of reporting verb. And look, second person of the reported speech will change according to the object of reporting verb. And third person of reported speech has no change. Third person में कोई change नहीं होता है. First person को हम subject के according change करेंगे of reporting verb. Second person को हम object के according change करेंगे of reporting verb. And there will be no change in third person. So see, first, second, third. What you can try to learn, see, subject, object, no change. S-O-N, son. First, second, third, S-O-N, son. First will change according, first person will change according to the subject. Second person will change according to the object. And third person will change, third person won't change. There will be no change in third person. That is N, which indicates no. S-O-N, kya ho gaya hamara? Son. Aur kaise first, second, third. Understood? Now there are another notes which you all need to understand. Note one, noun is always taken as third person pronoun. Agar kisi sentence mein naam aa jata, noun kya hota, name of any place or thing. तो अगर और ह्यूमन और एनिमल, तो अगर किसी भी सेंटेंस में नाम आ जाता है तो उसको हम ऑलवेज थर्ड एज अ थर्ड पर्सन कंसिडर करेंगे. सी, निर्मला सैड टू मीरा आई शैल ऑलवेज हेल्प यू. यहाँ पे निर्मला और मीरा क्या है? थर्ड पर्सन. आई शैल ऑलवेज हेल्प यू, तो इसको कैसे हो जाएगा? निर्मला टोल्ड मीरा दैट, तो निर्मला को हम थर्ड पर्सन कंसिडर करेंगे तो वो शी में चेंज हो जाएगा. अब अपने यहाँ ब्रैकेट में निर्मला क्यों लिखा और यहाँ पे मीरा क्यों लिखा? बिकॉज इसमें देखो दो नाम है, ठीक है, दो थर्ड पर्सन हो गए. निर्मला कह रही है मीरा से, आई शैल ऑलवेज हेल्प यू, मुझे तुम्हारी हमेशा मदद करनी होगी, ठीक है. तो हमको ये बताने के लिए कि कौन किसे क्या कह रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो थर्ड पर्सन है, इसलिए हम ब्रैकेट में उनका नाम लिखेंगे. आई यहाँ पे किसको डिनोट कर रहा है? निर्मला को, क्योंकि ये बात किसने कही है? निर्मला ने कही है, ठीक है. थोड़ा सा आप सेंटेंस की हिंदी करके देखिएगा तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा. निर्मला सेड टू मीरा आई शैल ऑलवेज हेल्प यू. निर्मला टोल्ड मीरा दैट शी, इन ब्रैकेट वी विल राइट द नेम ऑफ द पर्सन, निर्मला वुड ऑलवेज हेल्प हर. एंड हु इज हर? Meera. Got it? Now, the second note is, this is second note. I see, you see, well, oh. Agar inme se kuch bhi sentence mein aata hai, to usko jab hum indirect mein convert karenge, to ye sare phrases na hum delete kar denge. We won't use these phrases in indirect speech. Iska jo example hai, maine upar likh diya because yahan pe space nahi tha. To dekhiye, he said, you see, I will not tell you. ठीक है, तो यहाँ पे you see आ गया. जब इसको indirect में convert करेंगे तो क्या होगा? He told me that he would not tell me.
आया समझ में जब इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करें तो यूसी का है नहीं है, यूसी को हमने हटा दिया, यूसी आईसी वेल ओ अगर ऐसा कुछ फ्रेज हमारे किसी सेंटेंस में आता है तो उसको जब हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो ये सारे फ्रेजेस रिमूव हो जाएंगे, हम उनको डिलीट कर देंगे। ऑल राइट, ये हमारे दो नोट्स थे, सो यू नो वॉट यू नीड टू डू, जस्ट टेक स्क्रीनशॉट एंड राइट डाउन इन योर नोटबुक। ओके, नाउ वी विल टॉक अबाउट इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, जो क्वेश्चंस वाले सेंटेंसेस होते हैं जिसमें हम क्वेश्चंस पुट अप करते हैं उनको हम कैसे चेंज करेंगे, उसके कुछ रूल्स हैं। रूल नंबर वन इज उसमें जो सेट टू होगा, डायरेक्ट स्पीच का जो सेट टू होगा जब उसको हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो आस्क्ड या इंक्वायर्ड, दिस इज नॉट आई दिस इज ई, इंक्वायरेड ऑफ में हम उसको कन्वर्ट करेंगे, सेट टू को आस्क्ड या इंक्वायरेड ऑफ में कन्वर्ट करेंगे। और अगर सेज या से या सेज आता है, इट मीन्स जो प्रेजेंट टेंस आता है उसको हम आस्क या आस्क में कन्वर्ट करेंगे अकॉर्डिंग टू द टेंस फॉर्म ऑफ सेंटेंस। सेकेंड रूल इज In indirect speech, the interrogative sentences are converted into assertive sentences by changing the position of helping verb. Indirect speech में क्या होता है? See, जब हमारे जो direct speech में जो interrogative sentences होता है, उसको जब indirect में convert करेंगे, तो उसको हम as an interrogative sentence convert नहीं करेंगे, उसको हम as an assertive sentence convert करेंगे, ठीक है? और जो question mark होगा indirect में जब उसको convert करेंगे, तो question mark हमारा change हो जाएगा full stop में। Example देखिए, he said to me, where is she? तो अब इसको जब इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो ही आ गया एज इट इज, सेट टू का हमारा क्या होगा, आस्क मी वेयर शी वॉज। यहाँ पे कोई जो दैट जो कनेक्टिव हम यूज करते थे, कनेक्टिविटी हम दैट यूज करते थे, यहाँ पे दैट यूज नहीं होगा, यहाँ पे कुछ भी यूज नहीं होगा, ही आस्क मी वेयर शी वॉज और आ गया हमारा फुल स्टॉप। सो वी आर डन विद क्वेश्चंस एंड इंटरोगेटिव सेंटेंसेस। ऑलराइट, सो इससे पहले वाला जो रूल था उसमें हमने डब्ल्यू एस से स्टार्ट होने वाले जितने भी क्वेश्चंस थे उनके बारे में पढ़ा था कि इनडायरेक्ट डायरेक्ट में जो डब्ल्यू एस से स्टार्ट होने वाले होते हैं लाइक वेयर व्हाट व्हेन व्हाई, इनके बारे में पढ़ा था। अब जो इसमें हम क्या पढ़ेंगे इज एम आर ऑक्सिलरी वर्ब से स्टार्ट होने वाले जो क्वेश्चंस होते हैं जिनका आंसर यस या नो में होगा, ठीक है? Questions which are answered in yes or no begin with an auxiliary verb that is, am, are, was, were, do, does, did, will, shall, has, have, had, can, may, etc. Connective if or whether. See, जो questions हमारे होते हैं जो helping verb, auxiliary verb से start होते हैं और जिनको answer क्या होता है yes और no में हम answer करते हैं। Are you teacher? Yes, I am a teacher. आया समझ में? इनकी जो कनेक्टिव क्या होगी, इनकी कनेक्टिविटी इफ होगी या वेदर होगी। डब्ल्यू एच वाले में कोई कनेक्टिविटी नहीं थी, उससे पहले जो हमने पढ़े थे क्वेश्चंस सॉरी सेंटेंसेस उसमें दैट हमारी कनेक्टिविटी थी, और अब इन में ऑक्सिलरी वर्ब वाले इंटरेक्टिव सेंटेंस में जो कनेक्टिविटी होगी वो हमारी की होगी इफ या फिर वेदर अकॉर्डिंग टू दिस सेंटेंस। एग्जाम्पल देखिए, हरी सेड टू मी आर यू रीडिंग अ बुक, तो हम यहाँ देखेंगे हरी आई, हरी आस्क्ड मी, क्योंकि सेड टू की जगह आस्क्ड आ जाएगा मी, इफ आई वॉज रीडिंग अ बुक। आया समझ में? ये हमारा हो गया ऑक्सिलरी वर्ब वाले इंटरोगेटिव सेंटेंसेस। ऑलराइट, अब देखो छोटे छोटे रूल्स देख लो, जब हम ऑक्सिलरी वर्ब वाले क्वेश्चंस करते हैं तो उसमें क्या होता है,
ए देखिए डू, अगर हमारा जो क्वेश्चन है डायरेक्ट स्पीच में उस पर डू या डज आ रहा है, तो जब हम उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो डू डज हमारा हट जाएगा और उसके जगह क्या होगा, डू डज तो बिल्कुल हट जाएगा, उसके जगह जो मेन वर्ब हमारी होगी वो उसमें सेकंड फॉर्म आएगा। इन सिंपल लैंग्वेज क्या होगा, अगर हमारा डू डज आ रहा है डायरेक्ट स्पीच में, तो जब हम उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो उसको हम पास्ट सिंपल पास्ट सेंटेंस में कन्वर्ट करेंगे। सिंपल पास्ट का क्या होता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है सिर्फ। एग्जांपल देखिए, शी सेड टू मी डू यू नो सोहन, इसको कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, शी आस्क्ड मी इफ आई न्यू, नो का सेकंड फॉर्म क्या होगा, न्यू सोहन। देखो डू हट गया ना यहाँ पे, डू डज अकेले आएंगे तो ही हटेगा, अगर इनके साथ नॉट आता है तो क्या होगा, देखिए डू नॉट, अगर डज नॉट हमारा आता है सेंटेंस में तो उसको हम डिड नॉट में कन्वर्ट कर देंगे, और डू डज के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो उसमें कोई चेंज नहीं होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एज इट इज आ जाएगी। डू नॉट या डज नॉट अगर हमारा आता है तो उसको हम डिड नॉट में चेंज कर देंगे, नॉट नहीं आएगा तो हम डू डज हटा देंगे, बट अगर नॉट आता है तो हम उसको डिड नॉट में कन्वर्ट करेंगे। एग्जाम्पल देखिए, फादर सेड टू मी डू यू नॉट ओबे मी, फादर आस्क्ड मी इफ आई डिड नॉट ओबे हिम, आया समझ में। थर्ड देखिए, सी देखिए, डिड अगर हमारा आता है डायरेक्ट स्पीच में तो क्या होगा, उसको हम पास्ट परफेक्ट टेंस में कन्वर्ट कर देंगे। डिड अगर हमारा आ रहा है डायरेक्ट स्पीच में तो जब हम उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो डिड हट जाएगा और पास्ट परफेक्ट टेंस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो पास्ट परफेक्ट टेंस का क्या होता है, हैड आएगा प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। एग्जांपल देखिए, ही सेड टू मी डिड यू लैंड मी योर बुक, इसको कन्वर्ट करेंगे तो ही आस्क्ड मी इफ आई हैड लेंट हिम माय बुक, He asked me if I had lent him my book. E, A, B, C, D, E, दो रूल्स और बचे हैं, ठीक है, स्पेस नहीं था इसलिए मैंने नहीं बताया, इन तीनों को आप लिख। इफ का यूज़ तो हमें पता है कि इफ का यूज़ हम कब करते हैं ऑक्सिलरी वर्ब्स वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन वेदर का यूज़ हम कब करेंगे, हमने एक बार भी वेदर का यूज़ नहीं किया, तो वेदर का यूज़ हम कब करते हैं, सी वेदर विल बी यूज ओनली वेन रिपोर्टेड स्पीच शोज एन इंटरनल चॉइस, और अगर हमारे डायरेक्ट स्पीच में इंटरनल चॉइस हमें दे रखी है, दो ऑप्शन दे रखे हैं दिस और दैट, और जब भी दो ऑप्शन देते हैं तो उनके बीच में और लगता है, और मतलब या, ठीक है, अगर ऐसा कुछ आ रहा है हमारे डायरेक्ट स्पीच में तो उसकी जो कनेक्टिविटी होगी वो हमारी वेदर आएगी, इफ नहीं आएगी। एग्जाम्पल देखिए, ही सेड आर यू कमिंग विथ मी और नॉट, इसको कन्वर्ट करेंगे तो ही आस्क्ड मी वेदर आई वॉज गोइंग विथ हिम और नॉट, आया समझ में। आते ए पे, व्हेन यस और नो इज यूज्ड एज एन आंसर इन रिपोर्टेड स्पीच दीज आर रिटन एज द प्रोनाउन ऑफ द वर्ब, प्रोनाउन ऑफ द सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब। सी कभी कभार क्या होता है कि जो हमारे डायरेक्ट स्पीच होती है उसमें यस और नो हमें आंसर करना होता है, डायरेक्ट स्पीच में क्वेश्चंस पूछ लिया और आंसर भी उसी में दे दिया, तो उसको हम इनडायरेक्ट में कैसे कन्वर्ट करेंगे। एग्जाम्पल देखिए, आपको समझ में आएगा, आई आस्क्ड हरी डू यू नो उर्दू, हरी सैड यस, जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे तो क्या, आई आस्क्ड हरी इफ ही न्यू उर्दू, ठीक है, एज इट इज हमने कन्वर्ट कर दिया अकॉर्डिंग टू द प्रीवियस रूल्स। अब यहाँ पे हरी सैड यस आ गया, तो इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या लिखेंगे, हरी रिप्लाइड दैट ही डिड, रिप्लाइड क्यों, क्योंकि उसने क्वेश्चन पूछा और उसने रिप्लाई दिया, तो इसको हम हरी रिप्लाइड दैट ही डिड, ही डिड क्यों आ गया, क्योंकि हमारा पास्ट फॉर्म में हम चेंज करेंगे इसलिए हमारा ही डिड आएगा, आया समझ में। सो वी आर डन विथ क्वेश्चंस और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, ऑलराइट, नाउ वी विल टॉक अबाउट इंपैरेटिव सेंटेंसेस। इम्पैरेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं, जिसमें हम कमांड या रिक्वेस्ट करते हैं वो हमारे इम्पैरेटिव सेंटेंसेस होते हैं। थोड़ा हम पढ़ते हैं, इम्पैरेटिव सेंटेंसेस एक्सप्रेसेस ऑर्डर एडवाइस रिक्वेस्ट सजेशंस प्रोहिबिशन एक्सेट्रा। जो हमारे इम्पैरेटिव सेंटेंसेस होते हैं वो क्या, जो स्पीकर है वो उसका मूड क्या है, वो क्या एक्सप्रेस करना चाहता है, ऑर्डर दे रहा है, एडवाइस दे रहा है, या रिक्वेस्ट कर रहा है, या प्रोहिबिशन कोई काम करने के लिए मना कर रहा है, तो ये सारे जो मूड
एटीट्यूड्स और इंटेंशंस आते हैं ये हमारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस में आते हैं, इनको हम इंपेरेटिव सेंटेंस बोलते हैं। दे आर विदाउट सब्जेक्ट, बिगिन डायरेक्टली विद वर्ब्स फर्स्ट फॉर्म एंड विद डू नॉट इन नेगेटिव। जो इंपेरेटिव सेंटेंसेस होंगे उनमें कोई सब्जेक्ट नहीं होगा, हमेशा इंपेरेटिव सेंटेंसेस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से ही स्टार्ट हो जाएंगे डायरेक्ट, कोई हेल्पिंग वर्ब आगे लगेगी नहीं। अगर इंपेरेटिव सेंटेंस हमारा नेगेटिव फॉर्म है तो डू नॉट आएगा, लेकिन अगर सिंपल फॉर्म में है तो कोई सब्जेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। रूल नंबर फर्स्ट देखिए, जो हमारा सेट टू होता है उसको हम किसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे? सेट टू को हमने से टोल्ड में आस्ड वगैरह में तो हमने कन्वर्ट कर लिया। अब इंपेरेटिव सेंटेंस की जब बात आती है तो हम सेट टू को हम चेंज करेंगे अकॉर्डिंग टू द इंटेंशन और मूड ऑफ द स्पीकर। जो डायरेक्ट स्पीच में हम पहले देखेंगे जो स्पीकर का मूड क्या है, इंटेंशन क्या है, वो ऑर्डर दे रहा है, वो रिक्वेस्ट कर रहा है, या वो कुछ एडवाइस दे रहा है, इसके अकॉर्डिंग हम सेट टू को कन्वर्ट करेंगे। अगर वो स्पीकर जो ऑर्डर दे रहा है, अगर उसका मूड ऑर्डर वाला है, वो ऑर्डर दे रहा है, तो उसको हम सेट टू को ऑर्डर्ड या कमांडेड में कन्वर्ट कर देंगे। मैं हूँ, मैं तुम्हें कोई काम करने के लिए बोल रही हूँ, तो मैं तुम्हें ऑर्डर दे रही हूँ, तो आई सेट समथिंग, ठीक है, टू यू ऑल। तो जब हम इसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो तुम लोग क्या बोलोगे? शी ऑर्डर्ड। आया समझ में? एडवाइस अगर कोई दे रहा है तो हम जब कन्वर्ट करेंगे सेट टू को तो एडवाइज्ड या अर्ज्ड में आ जाएगा, यू आर जी ई डी। रिक्वेस्ट की हम बात करते हैं, अगर कोई रिक्वेस्ट कर रहा है तो हम लिखेंगे रिक्वेस्टेड, बैग्ड या इम्प्लोर्ड, ठीक है। रूल नंबर सेकंड देखिए, नो कनेक्टिव, ओनली टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यूज टू ज्वाइन। इसमें कोई पर्टिकुलर कनेक्टिव हमारा यूज नहीं होगा, लेकिन जो हमारे इंपेरेटिव सेंटेंस मैंने जैसे बताया कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ स्टार्ट होंगे, तो जब हम उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के आगे हमको टू लगाना है, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, द टीचर सेड टू अस, लिसन टू मी व्हेन आई टीच। टीचर ने हमसे कहा, जब मैं पढ़ाऊँ तो मेरी सुना करो, ठीक है। अब इसमें टीचर क्या कर रही है, इसका टीचर का एक्सप्रेशन क्या है, टीचर का मूड क्या है, ऑर्डर दे रही है टीचर, कोई रिक्वेस्ट तो तुम लोगों से करेगी नहीं, वो ऑर्डर ही देगी, तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे। द टीचर ऑर्डर्ड, इज इट विजिबल? द टीचर ऑर्डर्ड अस टू लिसन टू हर व्हेन शी टॉट। द टीचर ऑर्डर्ड हमारा आ गया अस, और लिसन से पहले हम टू लगा देंगे अकॉर्डिंग टू द रूल, और टू हर व्हेन शी टॉट। सो वी आर डन, वी आर नॉट डन विद, देर आर फ्यू रूल्स लेफ्ट, ठीक है। रूल नंबर वन, रूल नंबर सेकेंड आ गया, हम रूल्स पे आते हैं। पहले आप इसे लिख लीजिए, ठीक है। बाकी के रूल्स की हम बात करते हैं, तो देखिए रूल नंबर थ्री, ये आपको एग्जांपल से समझ में आएगा। द टीचर सेड, सिट डाउन बॉयज। अब यहाँ पे देखिए, बॉयज हमारा क्या है, नाउन। यहाँ पे नाउन एज एन ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे इनडायरेक्ट में, तो जो नाउन है उसको हम सब्जेक्ट में ले आएंगे। द टीचर ऑर्डर्ड, टीचर ने ऑर्डर करा, टू हमारा आ गया कनेक्टिव, टू बॉयज टू सिट डाउन। वर्ब जो हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी उससे पहले भी हमारा टू आएगा, ठीक है। द टीचर ऑर्डर टू बॉयज टू सिट डाउन, जो बॉयज हमारा ऊपर था एज एन ऑब्जेक्ट वो अभी यहाँ पे आ गया। आया समझ में? रूल नंबर फोर देखिए, बिगिंस विद डू नॉट। अगर हमारा जो डायरेक्ट स्पीच जो है वो डू नॉट में, डू नॉट से स्टार्ट हो रही, तो जब हम उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो उसके दो तरीके होते हैं। डू नॉट कब यूज़ होगा नेगेटिव सेंटेंसेज में? डू नॉट यूज़ होगा, ठीक है, उसको हम दो तरीके से यूज़ करेंगे। फर्स्ट, रिपोर्टिंग वर्ब इज चेंज इन फॉर बेड, डू नॉट डिलीट हो जाएगा, क्रॉस मतलब हट जाएगा। जो हमारी रिपोर्टिंग वर्ब है, रिपोर्टिंग वर्ब में जो सेट टू आता है ना, उसको जब हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो वहाँ पे क्या करेंगे, हम सेट टू की जगह फॉर बेड लगा देंगे, फॉर बेड लगा देंगे, और जो हमारा डू नॉट है उसको हम हटा देंगे, क्योंकि फॉर बेड हमारा नेगेटिव हो गया, अब हमें ज़्यादा नेगेटिव और नेगेटिव की ज़रूरत नहीं है। एग्जांपल देखिए, द टीचर सेट टू द बॉय डू नॉट अब्यूज एनी वन, तो हम इसको कन्वर्ट करेंगे, द टीचर फॉर बेड द बॉय टू अब्यूज एनी वन।
आया समझ में? ठीक है, यहाँ देखिए बी, इसको एक और तरीके से हम चेंज कर सकते हैं, डू नॉट जो हमारा होगा उसको हम नॉट टू में कन्वर्ट कर देंगे, और ऑर्डर ऑर्डर्ड एडवाइज एज इट इज जो हमारा रूल है उसके अकॉर्डिंग हम चेंज करेंगे। इसमें अगर आपको फॉरबिड का यूज़ नहीं लेना तो आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, शी सेड टू हिम, शी सेड टू हिम डोंट डिस्टर्ब मी, ठीक है, शी आस्क्ड हिम नॉट टू डिस्टर्ब हिम, यहाँ पे डोंट हम हटा देंगे, डू नॉट हटा देंगे, उसकी जगह नॉट टू हमारा आ गया, ठीक है, और टू किससे पहले आ रहा है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू आ रहा है, ठीक है, शी आस्क्ड हिम नॉट टू डिस्टर्ब मी, ऑल राइट, एंड देर आर टू रूल्स लेफ्ट ऑफ कमांड, सॉरी ऑफ इम्पेरेटिव सेंटेंस, जो डायरेक्ट स्पीच जो हमारे सेंटेंसेज होते हैं उसमें नेवर का भी यूज़ होता है, तो अगर ऐसा होता है, एग्जाम्पल देखिए ना, टीचर सेड टू द स्टूडेंट नेवर वेस्ट योर टाइम, टीचर यहाँ पे क्या कर रही है, एडवाइस दे रही है स्टूडेंट्स को नॉट टू वेस्ट देयर टाइम, तो इसको हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे होगा, द टीचर एडवाइज, क्योंकि यहाँ पे टीचर एडवाइस दे रही है द स्टूडेंट हमारा आ गया, नेवर टू वेस्ट हिज टाइम, नेवर एज इट इज हम लिख देंगे, टू हमारा जो है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से पहले लगेगा, जैसा कि मैंने पहले बताया था, इसलिए टू हमारा यहाँ पे आ रहा है, टू वेस्ट हिज टाइम, क्योंकि क्या था, मैंने क्या बोला था, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि जो हमारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस थे वो हमारे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे नेवर पहले आ गया तो नेवर के बाद ही हमारा टू आएगा, क्योंकि टू हमारा हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आएगा। ये हमारा आ गया रूल नंबर फाइव, रूल नंबर सिक्स देखिए, अगर हमारे सेंटेंसेस में प्लीज या काइंडली जो वर्ड है हम इनका यूज कर रहे हैं, तो जब हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो प्लीज और काइंडली हमारा हट जाएगा, उनकी जगह रिक्वेस्टेड आ जाएगा, ठीक है, रिपोर्टेड स्पीच में रिक्वेस्टेड आ जाएगा। एग्जांपल देखिए, शी सेड टू सीता काइंडली हेल्प मी, तो इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, शी रिक्वेस्टेड सीता टू हेल्प हर, शी रिक्वेस्टेड सीता टू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हेल्प हर, रिक्वेस्टेड अगर हमारा यहाँ आ गया तो प्लीज़ और काइंडली की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि प्लीज़ और काइंडली क्या शो कर रहे हैं, रिक्वेस्ट शो कर रहे हैं, ठीक है, तो वी आर डन विथ इम्पेरेटिव सेंटेंसेस एज वेल। अब शायद दो सेंटेंसेस और बचे होंगे एंड देन वी विल बी डन विथ आर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच। ऑलराइट, थैंक यू, नो थैंक यू, सॉरी, देयर आर टू टॉपिक्स लेफ्ट, गिव माई थैंक यू बैक। अब हम बात करते हैं उन सेंटेंसेस की जिसमें हमारा लेट आता है, ये वाले सेंटेंसेस भी हमारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस के अंडर आते हैं। देखो, अगर हमारा लेट आएगा तो लेट दो इंटेंशंस डिनोट करता है, या तो हम टू प्रपोज एन एक्टिविटी टू बी डन, टू प्रपोज एन एक्टिविटी टू बी डन, और टू सीक परमिशन, ठीक है, टू प्रपोज एन एक्टिविटी टू बी डन, जो काम करवाना है हमको, जो काम हम लाइक हम सजेशन दे रहे हैं किसी को, ये काम आपको करना है, ठीक है ना, सेकेंड नंबर होगा टू सीक परमिशन, और किसी को परमिशन दे रहे हैं, दो चीज़ों की, तो हम सजेशन देंगे या परमिशन देंगे। इसका देखिए, टू प्रपोज एन एक्टिविटी टू बी डन में क्या होगा, जो लेट होगा हमारा रिमूव हो जाएगा, और जो इसकी कनेक्टिव होगी वो हमारी दैट होगी। जब हम एक कोई एक्टिविटी करने के लिए हम अप्रोच कर रहे हैं, प्रपोज मतलब किसी को अप्रोच करना वो काम करने के लिए, तो हम उस वाले सेंटेंसेस में लेट रिमूव हो जाएगा और कनेक्टिव हमारी दैट होगी। सेकंड देखो, लेट अस और या लेट्स आ रहा है अगर हमारा सेंटेंस में और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म उसके साथ आ रही है, तो उसको हम वी दे शुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, लेटर्स और लेट्स प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो उसको हम वी दे शुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे। इसका थर्ड पॉइंट यहाँ पे लिखा है मैंने, द रिपोर्टेड वर्ब, जो रिपोर्टेड वर्ब सेड टू वगैरह होगा, तो उसको हम प्रपोज्ड और सजेस्टेड में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि या तो हम अप्रोच कर रहे हैं या हम उनको सजेशन दे रहे हैं। एग्जाम्पल देखिए, द गर्ल सेड
लेट द गर्ल्स होगा सॉरी द गर्ल्स सेड लेट्स प्ले अ हॉकी मैच. ठीक है, इसको कन्वर्ट करेंगे द गर्ल्स सजेस्टेड, यहाँ पे आएगा सजेस्टेड, दैट कनेक्टिविटी हमारी कनेक्टिव हमारा दैट आ गया, लेट्स हमारा लेट्स आ रहा है तो लेट्स को किस में कन्वर्ट करना है, दे शुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो यहाँ पे दे शुड प्ले हमारा आ जाएगा प्लेज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अ हॉकी मैच. ठीक है, सोचो अगर यहाँ पे लेट्स प्ले अ हॉकी मैच टुडे अगर हमारा यहाँ होता तो इसको कैसे कन्वर्ट करते, लेट्स दे शुड प्ले अ हॉकी मैच दैट डे. आया समझ में? सेकेंड टू सीक परमिशन, जब हम किसी को परमिशन देते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं तो इसमें कैसे कन्वर्ट होगा, आप सेंटेंसेस के थ्रू देखिए. ही सेड टू हिज फ्रेंड लेट मी गो होम, उसने अपने दोस्त से कहा मुझे घर जाने दो, मतलब वो रिक्वेस्ट कर रहा है. तो अगर इसका मूड लेट वाले सेंटेंसेस में मूड हमारा इंटेंशन जो है वो हमारा रिक्वेस्ट शो कर रहा है तो उसमें हम लेट रिमूव नहीं करेंगे. प्रपोज में या अप्रोच करते हैं तो हम लेट रिमूव कर देंगे, लेकिन इन सेंटेंसेस में अगर परमिशन हम किसी से मांग रहे हैं हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो उसमें हम लेट रिमूव नहीं करेंगे, उसमें लेट की जगह टू लेट हम कर देंगे, लेट से पहले टू लगा देंगे. ठीक है, इसकी कनेक्टिव क्या होगी, मतलब ये समझो कि इसकी कनेक्टिव टू लग जाएगी. ही सेड टू हिज फ्रेंड लेट मी गो होम, ही रिक्वेस्टेड हिज फ्रेंड, उसने अपने फ्रेंड को रिक्वेस्ट करा टू लेट हिम गो होम. टू लेट हमारा आ गया हिम गो होम. सो वी आर डन विथ कमांड रिक्वेस्ट एंड इम्पेरेटिव सेंटेंस. सो टुडे वी विल टॉक अबाउट ऑपरेटिव सेंटेंसेस. ऑपरेटिव सेंटेंसेस जनरली बिगिंस विथ मे एंड एक्सप्रेसेस द फीलिंग ऑफ ब्लेसिंग्स और कर्स और विशेस और प्रेयर. कोई भी सेंटेंसेस जिसमें हमें लग रहा है कि कोई हमको ब्लेसिंग दे रहा है, दुआएं दे रहा है, बददुआएं दे रहा है, कोई हमारे लिए विश कर रहा है, प्रे कर रहा है, उन सेंटेंसेस को हम ऑपरेटिव सेंटेंसेस बोलते हैं. और अगर वो मे से स्टार्ट, और ऑपरेटिव सेंटेंसेस जनरली मे से स्टार्ट होता है. ठीक है, इसका फर्स्ट रूल हम देखते हैं, जो सेट टू हमारा होगा रिपोर्टिंग स्पीच में, रिपोर्टिंग वर्ब जो हमारी होगी सेट टू, उसको जब हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, विश्ड ब्लेस्ड कर्स्ड प्रेड एटसेट्रा. विश किसी के लिए विश करना, ब्लेस्ड मतलब दुआ देना, कर्स मतलब बददुआ देना, प्रेड मतलब किसी के लिए प्रे करना. तो अकॉर्डिंग टू द इंटेंशन ऑफ द स्पीकर, अकॉर्डिंग टू द मूड ऑफ स्पीकर, हम सेट टू को कन्वर्ट करेंगे. ऑलराइट, कन्वर्ट इनटू असर्टिव सेंटेंसेस. ऑपरेटिव सेंटेंसेस को हमने असर्टिव सेंटेंसेस में कन्वर्ट करना है. एंड इफ रिपोर्टिंग वर्ब इज इन पास्ट टेंस, मे विल चेंज इनटू माइट. रिपोर्टिंग वर्ब में जो हमारे डायरेक्ट स्पीच होगी उसमें अगर मे आ रहा है तो जब उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो वो क्या माइट में कन्वर्ट हो जाएगा, पास्ट टेंस में कन्वर्ट हो जाएगा. और देखो जो हमारा इंटरजेक्शन का जो साइन है दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू फुल स्टॉप. एग्जांपल देखते हैं, ही सेड टू मी मे यू लिव लॉन्ग. ही विश्ड, क्योंकि यहाँ पे वो विश कर रहा है, विश दैट कनेक्टिव हमारी यहाँ पे दैट लगेगी. ऑलराइट, He wished that I make a might हो गया might live long. आया समझ में? ये हमारा रूल वन था. Now we will talk about rule टू. Talk about rule number second, and that is when goodbye, good night is used in reported speech, said to will convert into bade, or when good morning or afternoon or good evening will use is used in reported speech, then said to will convert into wish. In simple language, agar hamare sentences mein in the direct speech ke sentence ke reported speech mein agar goodbye ya good night aayega to jab usko indirect karenge to said to ko humko bade mein convert karna hai. Aur agar रिपोर्टेड स्पीच में गुड मॉर्निंग या फिर गुड इवनिंग या गुड आफ्टरनून आता है तो हम सेड टू को विश में कन्वर्ट कर देंगे. फॉर एग्जाम्पल, ही सेड गुड बाय माई फ्रेंड्स. ही सेड की जगह क्या आएगा, बेड गुड बाय टू हिज फ्रेंड्स. ही बेड गुड बाय टू हिज फ्रेंड्स, और वी कैन से ही बेड हिज फ्रेंड्स गुड बाय.
अगर यह गुड मॉर्निंग आता तो ही विश गुड मॉर्निंग टू हिज फ्रेंड्स, ऐसा हो जाता. सो वी आर डन विथ ऑपरेटिव सेंटेंस. नाउ वी विल टॉक अबाउट एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस. एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस एक्सप्रेसिंग जॉय, डिलाइट, रिग्रेट, सॉरो, सरप्राइज एटसेट्रा. Those sentences which expresses joy or delight or surprise or sorrow are called exclamatory sentences. और उन sentences के last में exclamatory sign आएगा, that is उल्टा I. All right, इसका rule हम first देखते हैं. हुर्रे क्या indicate करता है? Joy, खुशी, हुर्रे. ठीक है, alas क्या indicate करता है? Sorrow. अलास मतलब कोई, जब हम बुरी बात सुनते हैं, कोई दुख वाली बात सुनते हैं तो हम अलास का यूज़ करते हैं. अलास इंडिकेट सॉरो. व्हाट डैश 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 इंडिकेट सरप्राइज. होता ना, ओ माय गॉड व्हाट अ कार, व्हाट अ गिफ्ट, व्हाट अ सरप्राइज. ठीक है, व्हाट इंडिकेट सरप्राइज. हाउ, हाउ ऑल्सो इंडिकेट सरप्राइज. वी कैन से हाउ एंड लाइक हाउ हाउ. You know, I can't just express my feelings because it depends on the situation. And bravo indicates approval. All right. जब हम इन सारे, ये जो सारे हमारे words हैं, ये हमारे direct speech में आएंगे, ठीक है? तो जब उनको हम indirect में convert करेंगे, तो ये सारे words हमारे हट जाएंगे. इन सारे words का हम use नहीं लेंगे. हम क्या use लेंगे? Exclaimed with joy or sorrow or surprise or approval. Hurray, alas, what a bravo, ये सब हट जाएगा. उसके बजाय हम लगाएंगे exclaimed with according to the sentences whatever has given. इसकी connective use होगी that. Exclamatory जो sign है वो full stop में convert हो जाएगा. क्यों? क्योंकि हम जो exclamatory sentence है उनको assertive sentence में convert कर रहे हैं. अब इसका जो main rule है, rule number 1 हो गया, 2 हो गया, 3 main rule है, वो थोड़ा सा लेंदी है, वो आपको मैं बताती हूँ. ठीक है, इसका रूल नंबर 3 हम देखेंगे. जो सेट टू है इज चेंज अकॉर्डिंग टू द इंटेंशंस ऑफ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस. कि डायरेक्ट स्पीच में क्या इंटेंशन शो कर रहा है, कौन डिलाइट है, जॉय है या सॉरो है, या मतलब जो इंटेंशन होगा सेंटेंस का उसके अकॉर्डिंग हम सेट टू को चेंज करेंगे. ए हमारा आएगा अगर सेंटेंस में हैप्पीनेस या प्लेजर की बात हो रही है, खुशी वाली बात हो रही है, तो उसको हम एक्सक्लेम्ड विथ जॉय और एक्सक्लेम्ड विथ डिलाइट में कन्वर्ट कर देंगे. सेट टू को एक्सक्लेम्ड विथ जॉय और एक्सक्लेम्ड विथ डिलाइट में कन्वर्ट करेंगे जब हैप्पीनेस और प्लेजर की बात होगी. तो एग्जाम्पल, ही सेड हुर्रे माय ओल्ड फ्रेंड हैज कम. He exclaimed with delight that his old friend had come. Second sentence देखिए, sentence expressing regret, मतलब जो sentences regret, पछतावा या कोई sorrow, कोई दुख वगैरह express कर रहे हैं, तो उसको हम लिखेंगे, उसमें said to को हम exclaimed with sorrow और exclaimed with grief में convert कर देंगे. He said, alas, I am ruined. इसको कन्वर्ट करेंगे, ही एक्सक्लेम्ड विद सॉरो दैट ही वॉज रुइंड. ऑलराइट, अब हम बात करते हैं रूल नंबर 3 की, दैट इज आवर लास्ट रूल. सेंटेंसेस शोइंग समवन्स एप्रिसिएशन टेक प्रेज और अप्लॉडेड. अगर किसी सेंटेंस में हमें ये पता चल रहा है कि हम अप्रिशिएट कर रहे हैं, किसी की वाह वाह हो रही है किसी सेंटेंस में, तो वहाँ हम सेड टू की जगह प्रेज या फिर अप्लॉडेड यूज़ करेंगे. ही सेड ब्रावो यू हैव डन वेल. तो इसको कन्वर्ट करेंगे, ही अप्लॉडेड अस सेइंग दैट वी हैड डन वेल. अब देखिए, अगर किसी सेंटेंस में हमारा आ जाता है गुड हेवंस, अगर हमारा आ जाता है किसी भी सेंटेंस में बाई चांस, तो गुड हैवन्स को हम कैसे कन्वर्ट करेंगे? एक्सक्लेम्ड विथ सरप्राइज से ही कन्वर्ट करेंगे. व्हाट, हाउ, ये सारे जो हमारे आते हैं एक्सक्लेम्ड विथ सरप्राइज से इनको हम कन्वर्ट करते हैं. सो गाइज, वी आर डन विथ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच. आई नो इट वॉज लेंदी टॉपिक एंड विथ लॉट ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस विथ लॉट ऑफ पॉइंट्स, बट ट्रस्ट मी, इफ यू हैव अंडरस्टूड एटलीस्ट अ लिटिल, यू विल बी एबल टू, you know,
complete, you will be able to do the sentences like you. So guys, just focus on every point, try to, you know, solve more and more exercises, because practice makes men perfect. Jitni practice karoge utna aapke liye acha hoga. We are done with direct and indirect speech. After this video, I'm gonna give you few exercises which you have to do, because you know why. Practice makes men perfect. All right? So thank you so much.